हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। देखिए, इलाहाबाद हाई कोर्ट की टाइपिंग हो गई, जो कि बहुत दिनों से आप लोगों को इंतज़ार था। कुछ लोगों के साथ बहुत सारी समस्याएं आई हैं और बहुत से सेंटर पे जो समस्याएं आई हैं उसको लेकर के इलाहाबाद हाई कोर्ट आपके लिए एक समाधान निकाल रहा है। हुआ ये है कि बहुत से सेंटर पे 25 से 29 सितंबर में स्टेनोग्राफर और टाइपिंग की ग्रुप सी की टाइपिंग हुई है। उसमें बहुत से सेंटर पे कुछ वहाँ से इन्विजिलेटर थे, उन्होंने गलत करवाया। उसकी वजह से बहुत से स्टूडेंट्स के टाइपिंग में दिक्कतें आई हैं। दिक्कतें क्या हुई हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे और उसके लिए इलाहाबाद हाई कोर्ट क्या समाधान निकाल रहा है उसके बारे में भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। बहुत से स्टूडेंट्स में परेशान हैं कि क्या किया जाए, कैसे क्या होगा, वो सारी चीज़ें। देखिए, सबसे पहले मैं बता दूं कि उससे जो भी गलतियां हुई हैं, कैसे नंबर कटेंगे कैसे नहीं कटेंगे, उन सब चीज़ों पे हम लोग डिस्कस करेंगे आज। रिज़ल्ट के बारे में सबसे पहले बता दें, हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। रिज़ल्ट देखिए गाइस, आपका अक्टूबर में तो नहीं आना है, कम से कम 2 महीने तो आप मान चलिए, 2 महीने के अंदर तो हो जाना चाहिए। लेकिन नवंबर लास्ट तक आप समझिए, अक्टूबर तो छोड़िए, नवंबर के 15 नवंबर के बाद या 20 नवंबर के बाद ही आपका जो होना होगा होगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, समस्याएं क्या क्या हुई। पहली समस्या ये हुई है कि बहुत से इन्विजिलेटर जहाँ पे वो एग्ज़ाम में जो एग्ज़ाम करा रहे थे, उनको ये नहीं पता था कि टाइपिंग में इंस्ट्रक्शन क्या है। कुछ गलत इंस्ट्रक्शन दे दिए, जैसे कि हर लाइन पे लोगों को एंटर मारने को कह दिया। जहाँ पे सिंगल एंटर मारना था, पैराग्राफ चेंज करने के लिए एंटर मारना था, लोगों को हर लाइन पे एंटर मरवाया गया। साथ में जहाँ पे पैराग्राफ चेंज करना था, वहाँ पे क्या किया गया कि वहाँ पे कहा गया कि दो दो एंटर मार दीजिए। तो ये दिक्कतें आई हैं। तो हाईकोर्ट उसके लिए ये समाधान निकाल रहा है कि यदि ऐसा हुआ है सेंटर पे, यानी सभी लोगों ने ऐसा किया है, तो मतलब इंस्ट्रक्शन वहाँ से मिला है तो सभी लोगों ने अगर ऐसा किया है, तो उनके साथ क्या हो रहा है कि हाईकोर्ट उनका नंबर नहीं कटेंगे। वो इसलिए नहीं कटेंगे कि सेंटर के इन्विजिलेटर की गलती की वजह से अगर ऐसा हुआ है तो वो नंबर नहीं कटेंगे, उसके मार्क्स सबको मिलेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि वो आपका एरर में काउंट नहीं होगा। दूसरी समस्या ये हुई है वहाँ पे, कुछ लोगों के साथ या बहुतों के साथ हुई कि सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम आई है। सॉफ्टवेयर में प्रॉब्लम मतलब इन जो आपके गेल था या इनस्क्रिप्ट था, उसमें कुछ लोगों के वर्ड्स जो बनाए जा रहे थे, हिंदी इंग्लिश जो भी हिंदी में, वो शब्द बन नहीं पा रहा है, मतलब मात्राएं नहीं बन पा रही हैं। अगर वो सॉफ्टवेयर की प्रॉब्लम हुई है और कंडीशन यदि सबके साथ ऐसा हुआ, भाई मात्राएं अगर गड़बड़ हो रही तो सॉफ्टवेयर में सबके साथ गड़बड़ होगा, किसी एक सेंटर पे या कहीं और। तो वो अगर वैसी दिक्कत हुई है तो उसके भी मार्क्स आपके नहीं कटेंगे, यानी वो एरर आपका काउंट नहीं होगा, वो आपकी एक्यूरेसी पे नहीं जाएगा। उसको या तो सही मान लिया जाएगा या तो उस वर्ड को ही हटा दिया जाएगा। ये समस्याएं हो गई। तीसरा बात करें, एक और स्क्रॉलिंग की बात। स्क्रॉलिंग की सबके साथ प्रॉब्लम आई है, लेकिन देखिए उसका कोई सोल्यूशन नहीं होगा। रीज़न ये है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने साफ साफ इंस्ट्रक्शन में दे दिया था कि ऑटो स्क्रॉलिंग नहीं अवेलेबल है, वो आपको स्क्रॉलिंग करना पड़ेगा। हाँ, किसी किसी के सिस्टम पे स्क्रॉलिंग नहीं हुई है ऐसा लोगों ने कहा है, लेकिन वो उनके शायद सिस्टम या ऑपरेटिंग सिस्टम की वजह से ऐसा हुआ है, तो उसका आपको कुछ नहीं मिलेगा, वो आपका वैसे के वैसे रहेगा। बाकी यदि सेंटर पे कोई प्रॉब्लम आई है, सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम आई है, तो आपको आपको पूरी की पूरी इलाहाबाद हाई कोर्ट आपको सपोर्ट करेगा। मात्राएं जो नहीं बन रही थी, मैंने बताया, जैसे मात्राएं गड़बड़ हो रही हैं, उसको आपने गलत कर दिया है तो उसको अगर सॉफ्टवेयर में गलती है तो वो आपका सॉफ्टवेयर इलाहाबाद हाई कोर्ट एक्सेप्ट करेगा कि गलती हमारी है, उसको सही करेगा। और एक प्रॉब्लम आई थी, कहीं कहीं इन्विजिलेटर ने किया ये है कि कहीं कहीं किसी वर्ड के बीच में बहुत ज़्यादा स्पेस दिख रहे थे, तो स्पेस से ये लोगों को समझ में आया वहाँ इन्विजिलेटर को कि स्पेस मतलब वहाँ पे डबल दो दो बार स्पेस करना है, तो उन्होंने दो दो बार स्पेस दबवाया है। उस वजह से भी गलतियाँ लोगों के साथ हुई हैं। तो उसके लिए भी अगर इन्विजिलेटर किया है गलत, ऐसा करवाया है, तो वो सबके साथ हुआ है, नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स ज़्यादा हैं ऐसे किए हैं, तो उसके लिए भी आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। हाँ, स्पेस दबाने के बाद अगर आपने मात्राओं में गलती की है, कोई वर्ड गलत लिखा है, तब वहाँ पे दिक्कत आपकी होगी तो वो मार्क्स कटेंगे, अदरवाइज़ कुछ नहीं कटेंगे। गाइज़, यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन मिलेगी आपको एकदम जेन्युइन इंफॉर्मेशन हम देंगे, इलाहाबाद हाई कोर्ट से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होगी। रिज़ल्ट के बारे में बता दूँ, रिज़ल्ट अभी तो नहीं आना है, आपको भी पता है ऑफलाइन पेपर हुआ है। ऑफलाइन मतलब ऑफलाइन कॉपी चेक होनी है,
तो वो चेक होने में कम से कम 1.5 से 2 महीने इलाहाबाद हाई कोर्ट लगा देगा। कम से कम नवंबर लास्ट तक आप एक्सपेक्ट इसको कर सकते हैं। आपको यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जिनको ये प्रॉब्लम हो रही है, जो परेशान हैं अभी भी। बहुत से भी मुझे सुनने में आया, लोग एफआईआर कर रहे हैं, पुलिस के पास जा रहे हैं, बहुत से केसेस करने के मूड में, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसका समाधान खुद हाई कोर्ट निकाल रहा है। तो उसके लिए आप परेशान ना हुए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। जो भी नोटिस आती है, जो भी इंफॉर्मेशन मिलती है, हम आपको आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।